तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास पोको X7 Pro 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग एप्लीकेशन ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 यहाँ पे शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन हो सकता है तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट जो है वो ऑन मिलेगा तो इससे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, 10 से 15 सेकेंड के लिए ये सर्चिंग ले सकता है। फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा और आपने जो ऑटो सेलेक्ट को ऑफ किया है उसे जो है वो ऑन करिए। ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल लगाने पर आवाज़ आने लगेगी।